और मेरे भाई गाड़ी है मारुति स्विफ्ट। तो ये गाड़ी गई थी कल मारुति में ऑथराइज सर्विस सेंटर में, तो वहाँ बताया था इसका हेड होएगा कि हेड में दिक्कत है, वाल लीक है इसके एक सिलेंडर के। तो गाड़ी आई है हमारे पास और टाइम हो रहा है 7:30। तो हमें इसकी इग्निशन कोयल में प्रॉब्लम लगी है। तो हम देखते हैं गाड़ी हमारी सेट होती है या नहीं। और इसमें चेक इंजन लाइट भी जली हुई है, एक प्लग और एक इग्निशन कोयल हम इसकी चेंज कर रहे हैं। तीसरे सिलेंडर का कोड है इस अंदर, गाड़ी के अंदर तीसरे सिलेंडर का कोड आ रहा है। तो उसी पे हम काम कर रहे हैं। हम ऐसा नहीं कर रहे कि अपने दौरे से ही कि जी हेड में दिक्कत है या वो है। जो फॉल्ट बनना है गाड़ी के अंदर उसी पे उसके ही रिलेटेड काम हो रहा है। तो हम देखते हैं हमारी गाड़ी ओके होती है या नहीं। पहली बात तो हमें अपना आप पे इतना विश्वास है कि गाड़ी हमारी ओके हो जाएगी। देख सकते हो चेक इंजन लाइट जा चुकी है गाड़ी की और गाड़ी हमारी ओके हो गई है।